सलमकम नाजरीन उम्मीद है आप खैरियत से होंगे अल्लाह तब आपको खैरियत से रखे आप पर रबाल की बेशुमारहमतों का नजूर हो पूरी उम्मत मसलमा पर अल्लाह तहम फरमाए और दीन इस्लाम की सरबुलंदी फरमाए नाजरीन आज की वीडियो में हम कश्मीर में मुस्लिम दौर इकतदार के होल् से मलूम अब तक पहुँचाएंगे ये गुज्ता वीडियो का दूसरा हिस्सा है तो नाजरीन चलते हैं आज की वीडियो के मौजू की तरफ नाजरीन सूफिया के रोशन करदा इस्लाम के चराग कश्मीर में आज भी जिंदा हैं और वहाँ का तहजीब व तमदन उनकी तालीमत और फलसफा की अक्का करता है सूफिया की तालीमत रवायत आदात मोहब्बत प्यार रहन सहन के तरीके से लोग बहुत मुतासर हुए यही वजह है कि यह तालीमत आज भी छह सदियों के बाद भी कश्मीरियों के दिलों में जिंदा है क्योंकि कश्मीरी आज भी अम और मसावत के खाहा हैं। लोग आज भी अपने इलाके में मौजूद खानका मस्जिद में इकट्ठा होकर इलाके के मसाइल को हल करते हैं कश्मीरी अवाम की सूफिया और इस्लाम से मोहब्बत की एक छोटी सी मिसाल वॉल्टर आर ने अपनी किताब में दी है कि कश्मीर में जब भी कोई बच्चा पैदा होता है तो अगर वो इस्लामी महीने शाबान रमज़ान रजब में पैदा हो तो इस बच्चे को इस्लामी नस्बत से इस इस्लामी महीने का नाम दिया जाता है और अगर वो इन महीनों के अलावा किसी महीने में पैदा हो तो सूफिया से मोहब्बत का इजहार करते हुए अमूमन किसी सूफी की नस्बत इस बच्चे का नाम रखा जाता है कश्मीरी अवाम का इस्लाम और सूफिया के राम से मोहब्बत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि कश्मीरी अवाम हसूली फ्यूज व बरक़ात के लिए सूफिया के मजारात पर बकसरत हाजिरी देते हैं और उनकी तालीमात को अच्छी तरह समझते हैं जिसकी मिसाल हमें हजरत शान हमदान रहमतुल्लाह अलैहि के खानदान में मिलती है कि कश्मीरी इस्लामी रवायत में सबसे मुआज़ रूहानी ओहदा और मीर वायज का समझा जाता है क्योंकि सिर्फ इसी मजकूरा खानदान से ताल्लुक रखने वाला ही बन सकता है फायज हो सकता है जो कुरान वसंत और सूफिया की तालीमत से मुकम्मल तौर पर आशना होता है वही सरीने दर जा मस्जिद का इमाम होता है नाजरीन दूसरी जानब मसाजिद के नाम भी कश्मीरियों की सूफिया से मोहब्बत की अक्कासी करते हैं

जो श्रीनगर के वस्त में वाक़ है